सभी को मेरा नमस्कार। और अपनी स्वरचित कविताओं की श्रृंखला में आज मैं फिर सभी के समक्ष प्रस्तुत हूँ अपनी नई कविता के साथ। और जो आज की कविता है उसका मूल भाव है नारी जीवन। तो नारी का जीवन जो है संघर्षों से भरा है, पर ये समाज का कोई व्यक्ति नहीं मानेगा, खास करके हमारे जो पुरुष समाज के लोग हैं, मेरे पुरुष भाई हैं, वो कभी नहीं मानेंगे। या मैं कहती हूँ स्त्रियाँ भी खुद नहीं मानती। कहते हैं ना, स्त्री ही स्त्री की दुश्मन होती है। ये बात सच है। हम खुद भी नहीं मानेंगे, पर एक्चुअली में हमारा जीवन संघर्षों से ज़्यादा भरा होता है। देखिए, हमारे अंदर शारीरिक बदलाव से लेकर बौद्धिक बदलाव बहुत कुछ हम लोग झेलते हैं, और उसके बाद अपनी सारी समस्त कर्तव्यों को पूरा करते हुए हमें अपने कार्य को भी पूर्ण करना है, अपने बच्चों को भी देखना है, गृहस्थी भी देखनी है। और ऐसे में यदि आप कहीं चूक जाएं, कहीं थोड़ा सा भी चूक गए, तो आप पर एक बड़ा सा प्रश्न चिन्ह आ जाता है कि ज़रूर घर की स्त्री, माँ में या पत्नी में कोई कमी रही होगी, इसलिए ऐसा हुआ। तो मैंने यहाँ पर इस कविता में अपनी जो कविता में नारी की जो कल्पना की है वो एक नदी के रूप में की है। और जिस प्रकार से नदी का जीवन होता है संघर्षों से भरा, नदी कैसे अल्हड़ सी होती है ना, छोटी छोटी धाराओं के रूप में बहती है, जब हिमालय से निकलती है, कहीं विस्तृत हो जाती है, बड़ा विकराल रूप ले लेती है, और जब समंदर में मिलने लगती है फिर शांत हो जाती है, और उस जहाँ पर वो धरती को उर्वरता प्रदान करती है, वो समंदर में जहाँ वो खारा है उसमें जाके समा जाती है, और फिर वापस बारिश के रूप में फिर वापस धरती पर आती है। तो देखिए, हिंदी भाषा में या किसी भी भाषा में कवियों ने भी ऐसी चीज़ों को जो नाजुक हैं, जो इमोशंस के साथ हैं, जिनमें भावनाएं बहुत ज़्यादा हैं, उन चीज़ों को नारी से कंपेयर किया है। और जो कठोर हैं और जो कहना चाहिए कि उर्वर नहीं है, उन चीज़ों को पुरुषों से कंपेयर किया है। तो नारी को एक जो उर्वरता के प्रति, ममता के प्रति और भाव के प्रति सजग दिखाया गया। नारी बहुत सजग होती है, वो कहती नहीं है, पर वो सबके भाव और विचारों को समझ सकती है आसानी से। ये इंस्टिंक्ट दिया होता है भगवान ने स्त्री को। तो ज़्यादा ना बोलते हुए अपनी कविता को प्रस्तुत करती हूँ। तो कविता कुछ इस प्रकार है। खुद से पूछा मैंने कितनी बार हारी हो। पथरीली राहों में अपनी राह बदली तुमने, समंदर से मिलने पहले मीठी थी, अब खारी हो। उर्वर धरा को सींचा तुमने, जहाँ जहाँ से गुजरी तुम, समंदर से मिलने की चाह में पथरीली राहों से अल्हड़ सी तुम, अविचल हिमालय की दुलारी हो। विश्वास कितना अटल है तुम्हारा, जो तुमसे हजारों मील दूर था, उस अनंत में समाने का हौसला तुम्हारा। तुम अविचल हिमालय की गोद से निकली, ताप हरणी मोक्षदायिनी, चंचल सी बहती हो। तुम नारी हो। और इसी के साथ मैं अपनी कविता को, अपनी वाणी को विराम देती हूँ। कविता छोटी सी है, पर उम्मीद करती हूँ आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएंगे कि आपको कैसी लगी, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे। इसी के साथ धन्यवाद।